ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड E6540 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है तो ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ। चेक कर रहे हैं, पावर वाला बटन पुश किया मैंने, लेकिन टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। किसी किस्म की कोई भी लाइट इसकी ब्लिंकिंग नहीं कर रही। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड E6540 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है तो ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ। चेक कर रहे हैं, पावर वाला बटन पुश किया मैंने, लेकिन टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। किसी किस्म की कोई भी लाइट इसकी ब्लिंकिंग नहीं कर रही। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। सबसे पहले ये बैटरी इसकी निकाल लेंगे बाहर। ये स्क्रू इसके ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह, ये अच्छी है, इसका डी कवर ओपन हो गया। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। तो ये इसका सीमोस है। बिस्मिल्लाह, ये सीमोस का जो जैक है इसका, ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, लीजिए सीमोस का जैक ओपन कर लिया हमने। तो अभी इसको एक दफ़ा ऑन करके चेक कर लेंगे। ये चार्जर्स का प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, तो ये चेक करें, ये मशीन ने पावर उठाई है। ये टर्निंग ऑन भी हुआ है, लेकिन दोबारा से ऑफ़ हो गया। अभी इसको पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। ये पावर वाली लाइट ऑन हुई है 2 से 3 दफ़ा, दोबारा बंद हो गई है। फिर ऑन करता हूँ मैं, ये ऑन हुआ है, साथ ही बंद हो जाता है। अभी ऑन हो रहा है, साथ ही बंद हो जाता है। तो चलें चेक करें, ये फ़ैन इसका चल रहा है, ये दोबारा से बंद हो गया। अभी इसका मदरबोर्ड कंप्लीट बाहर निकाल लेंगे। ये रीडिंग निकल गई है इसकी। अब ये टोटल स्क्रू ओपन कर लेंगे इसके। स्क्रू ओपन करके तो मदरबोर्ड जो है ना इसका निकाल लेंगे बाहर। बिस्मिल्लाह, नीचे हीट सिंक बाहर निकल आया इसका। बिस्मिल्लाह, नीचे अभी ये कीबोर्ड ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, अब ये सी पैनल के इसकी ओपन करके तो ये सी पैनल ओपन कर लेंगे इसका। बिस्मिल्लाह, नीचे ये सी पैनल ओपन हो गया इसका। तो ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। अभी ये चेक करें, ये पहले काम हुआ हुआ है इसके ऊपर, ब्लास्टिंग हुई हुई है इसकी आईसी की मेन पे, रजिस्ट्रेशन वगैरह लगी हुई हैं। तो ये आईसी पे लगा हुआ CD3301 तकरीबन। अभी ये बोर्ड बाहर निकाल लेंगे इसका कंप्लीट, और फिर चेक करते हैं इसको इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाह, लें जी, ये बोर्ड बाहर आ गया इसका। तो ये चेक कर लेंगे अभी जो काम हुआ है, इसके वोल्टेज वगैरह बन रही है 3-5 वोल्ट या नहीं। ये आ गया बोर्ड हमारे सामने, 3-5 वोल्ट का एरिया ये है, ठीक है। और प्रोसेसर वाला एरिया ये है, कोयल बैटरी का ये है।
अभी इसको वोल्टेज चेक कर लेंगे पहले लगा के, कौन से वोल्टेज डिस्टर्ब कर रहे हैं। बिस्मिल्लाह जी ऑन की है इसको, चार्जर इसका प्लग इन किया है, तो ये चेक कर रहे हैं, ये टर्निंग ऑन हुआ है, लाइट इसकी ब्लिंक कर रही है, फ़ैन भी इसका चल रहा है। तो इसके ये कॉइल चेक कर लेंगे बन रहे हैं या नहीं बन रहे। बिस्मिल्लाह जी ये कॉइल बन रही है इसकी, ठीक है। ये 3 वोल्ट की है, ये 5 वोल्ट की कॉइल है, ये भी बन रही है इसकी, ठीक है। ये चेक करें, ये भी कॉइल बन रही है इसकी, ठीक है। ये रैम की है। उसके बाद ये इसकी है डिस्प्ले कॉइल, प्रोसेसर के पास जो लगी होती है, ठीक है। ये भी कॉइल ठीक है, ये बन रही है। उसके बाद ये एक प्रोसेसर की होती है, ये दोनों प्रोसेसर की कॉइल्स हैं, दोनों प्रोसेसर की कॉइल्स बन रही हैं, ठीक है। उसके बाद ये बैटरी की है, चेक कर रहे हैं, बैटरी की भी कॉइल्स तकरीबन जो है ना वो कर रही है। तो अभी इसको लगा के स्क्रीन के साथ चेक कर लेंगे कि ये नॉर्मल जो है ना हमने किया है इसका। ये जो इधर से ब्लास्ट हुआ है इसकी सफाई वगैरह करेंगे, पहले सफाई करके तो फिर इसको लगाएंगे। कई दफ़ा होता है ये है कि कार्बन वगैरह आता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। तो ये काफ़ी गर्म हो रहा है इधर से, ठीक है। ये आईसी गर्म हो रहा है, यहाँ कुछ चीज़ गर्म हो रही है इधर से। ये मदरबोर्ड इधर से काफ़ी गर्म हो रहा है, ये कॉइल्स गर्म हो रही हैं, ये वाली जो कॉइल्स हैं ये काफ़ी गर्म हो रही हैं। चलें चेक करते हैं इसको लगा के। बिस्मिल्लाह जी ये चार्जर उसको प्लग इन किया है, ये चेक कर रहे हैं, इसका डिस्प्ले शो हो गया है। टर्निंग ऑन करते हैं दोबारा इसको। बिस्मिल्लाह, ये इसको टर्निंग ऑन की है, चेक कर रहे हैं, मशीन लोड ले रही है इसकी। तो दोबारा से बंद हो गया ये। अभी फिर से इसको टर्निंग ऑन करते हैं, तो ये मशीन लोड ले रही है इसका, दोबारा बंद हो गया। फिर ऑन करते हैं इसको, ये दोबारा बंद हो गया। सीमोस नहीं है इसका, इसलिए हो सकता है कि 3 से 4 दफ़ा ऑन ऑफ हो, उसके बाद अगर प्रॉब्लम बनती है ऑफ़ होने वाली तो ऑफ़ हो गया दोबारा से। अभी इसके ये जो रैम्स हैं ये रैम उतार लेंगे, ठीक है। ये एक रैम लगाते हैं इसको। बिस्मिल्लाह, अभी चार्जर प्लग इन करते हैं इसका। टर्निंग ऑन हुआ है, दोबारा से ऑन हुआ है, चेक कर रहे हैं, दोबारा से बंद हो गया, ऑटोमेटिकली ऑन हुआ है। फिर अभी चेक करें, वोल्टेज ऊपर गए हैं, ये डिस्प्ले इसका शो हो गया है। वो कार्बन आया हुआ है जिसकी वजह से प्रॉब्लम बन रही है, लेकिन ये 2 कॉइल जिसकी डिस्प्ले की जो है ना वो काफ़ी गर्म हो रही हैं, कार्बन की वजह से डिस्प्ले नहीं था बन रहा। अभी ये भी रैम इसकी वेरीफाई करके कंप्लीट इसको वेरीफाई करके तो इसको पैक करते हैं, पैक करके फिर इंशाल्लाह आपको चेक करवाते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये पैक की है, तो ये विंडोज़ की रन हो रही है, इसको प्रॉपर चेक करके तो फिर इसको कंप्लीट पैक करते हैं, थोड़ा सा लोड वगैरह डाल के, क्योंकि ये जो गर्म हो रहा है इधर से वो चीज़ चेक कर लेंगे, फिर इंशाल्लाह इसको पैक करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये पैक की है, ये विंडोज़ की रन हो रही है, तो बिल्कुल ओके हो गया। अभी आज के लिए इतना ही है, इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।